पे स्नोफॉल हो रही है और अभी मैं रिजॉर्ट के बाहर जा रही हूँ कुछ एक्सप्लोर करने, पूछने कि नीचे जा सकते हैं नहीं जा सकते। तो गाइस अब अभी हम यहाँ से निकल रहे हैं, चेक करते हैं कि गाड़ी निकलेगी कि नहीं निकलेगी। गाड़ी आगे नहीं हो रही, आगे करो। तो गाइस ये गाड़ी पूरी फंस चुकी है। अभी अभी हमने से बर्फ़ हटाई है। ऐसा हाल था देखो हमारी गाड़ी का, जैसे ये गाड़ियों के ऊपर सारी बर्फ़ है, ऐसी ही सारी बर्फ़ जमी हुई थी हमारी गाड़ी के ऊपर भी। तो पूरी गाड़ी अभी हमने साफ़ की है अपनी खुद, और अभी इसके आगे बर्फ़ है, हम निकाल नहीं सकते, अभी ये हटवाएंगे तो तभी गाड़ी निकलेगी। भैया भैया यार यहाँ से बर्फ़ हटा दो थोड़ी। ये यार ये हटवाएगा। ये गाड़ी क्यों नहीं चल रही? तो आज हम बजरंग बली का नाम लेके जाएंगे और बजरंग बली हमें नीचे उतरवाएंगे। तो जय हनुमान। अभी नीचे चलते हैं। तो अपनी गाड़ी में जा रही हूँ मैं बैठने। तो हम गाड़ी में बैठ गए हैं, आगे ट्राई कर रहे हैं निकलने का। एक भैया हैं यहाँ पे रिजॉर्ट के ही, वो बर्फ़ वगैरह हटा रहे हैं और हेल्प करा रहे हैं गाड़ी वाड़ी खींचने में ऊपर बर्फ़ की तरफ। तो बाहर तो बुरा हाल है, स्नोफॉल और तेज़ होती जा रही है यहाँ पे। तो अगर हम फंस गए तो गाइस हम निकल नहीं सकते 3-4 दिन से पहले। वेदर प्रेडिक्शंस तो यही है कि 3-4 दिन तो हमें यहाँ पे लग ही जाएंगे अगर कोई यहाँ पे फंस गया तो होप सो आज हम निकल जाएं। ये आगे देखो, ये भैया हैं, इन्होंने बर्फ़ हटाई है, हमारी गाड़ी खींची है, फंस गई थी स्नो में। यहाँ पे बहुत बर्फ़ है, तो फिर गाड़ी पीछे लेनी पड़ रही है। गाड़ी गाइस निकालने में बहुत प्रॉब्लम हो रही है। अभी गाड़ी आगे खींची थी तो फिर पीछे स्लिप हो गई। परे घुमाओ इसको, थोड़ा सा लेफ्ट राइट हो गया, ज्यादा नहीं काट, लेफ्ट राइट काटते रहो, हल्का हल्का काटते रहो और काटते रहो हल्का हल्का। मैं पीछे बिल्कुल पीछे से आता हूँ, थोड़ा और पीछे ले लेते हैं फिर निकालते हैं। जब यहाँ से गाड़ी नहीं निकल रही, यहाँ पे स्नो थोड़ा ज़्यादा है, आगे भी पता नहीं क्या हाल होगा, अभी देखते हैं। पैर को घुमाते रहो, रेस देते रहो, घुमाते रहो। जान दो। अब तो स्पीड निकल गई, जान दो। अब क्या करें, पीछे हूँ। कुछ नहीं कर सकते, बर्फ आ जाएगी, यहाँ से नहीं आ सकते। तुम निकल गए तो अच्छा बोला। बस और पीछे करो। हाँ जी, मैं उतर जाऊँ नहीं तो। चलो जैसे पहले लेफ्ट राइट किया था स्पीड। जान दो लेफ्ट राइट जान दो। तो स्पीड दो। तो हम अपने रिजॉर्ट से अब जा रहे हैं फाइनली। तो यहाँ पे हमने सारा लगेज वगैरह रखवा लिया है। पहले तो पार्किंग से ही निकालना बहुत मुश्किल हो रहा था गाड़ी, 3-4 बार हमारी गाड़ी फंस गई और बहुत मुश्किल से हमने निकाली।
अभी यहाँ से हमने निकाली है गाड़ी, यहाँ पे भी स्किट हो जाती है। तो चारों तरफ इतनी बर्फ है। एक ही स्पीड में जाने देना अपना, धीरे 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 निकाल लो, एक ही स्पीड पे निकाल लो यहाँ से, नहीं तो फंस जाएगी, फिर स्किट मार देगी। निकालो निकालो निकालो। अब फिर गाड़ी फंस गई है, बुलाओ पीछे से लोग धक्का मारने के लिए। पीछे करके मोमेंटम बना, तो वैसे धक्का मार रहे हैं गाड़ी को, पीछे सब लोग आ गए हैं धक्का मारने के लिए। धक्का मारने तो नहीं, चलो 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 चलो। ये निकल आए निकल आए निकल आए निकल आए, ये फाइनली बाहर आ गए हम रिजॉर्ट से। यहाँ से निकलना बहुत मुश्किल था क्योंकि बर्फ, एक दो फुट बर्फ थी यहाँ पे। पार्किंग में भी पूरा हम स्टक हो गए थे, और अब आगे भी। तो हम यहाँ से निकल रहे हैं, अब आगे रास्ते में देखते हैं कि आगे रास्ते का क्या हाल है। रिजॉर्ट से बाहर रोड पे आ गए हैं, तो बहुत धीरे धीरे हम गाड़ी चला रहे हैं फर्स्ट गियर में, और कोई ब्रेक व्रेक नहीं मारनी एकदम से, क्योंकि यहाँ पे फिर स्किट हो जाती है गाड़ी। बड़ा रिस्की है गाड़ी ड्राइव करना। तो बस अब हम आराम से नीचे पहुँच जाएं सेफली। गाड़ी क्यों बैक हो रही है आगे से? उसके लिए गाड़ी बैक हो रही है, रास्ता निकाल रहे हैं। रास्ता भी बहुत कंजेस्टेड है यहाँ पे। तो आज तो बहुत ही बढ़िया वाली स्नोफॉल है, मतलब बिल्कुल फुल ऑन स्नोफॉल हो रही है। तो 2 बजे के बाद तो यहाँ का हाल बुरा हो जाता है, पूरी स्नो ज़्यादा गिरने लग जाती है और पूरा फॉग हो जाता है। तो बाहर निकलना रिस्की होता है बहुत, बाहर नहीं निकलना चाहिए तब के टाइम। तो इसीलिए अभी हम पहले ही बार जा रहे हैं। आगे गाड़ियों की लाइन है, तो धीरे धीरे सब अपनी अपनी लाइन में एक एक के पीछे जा रहे हैं ऐसे। पता नहीं आगे क्या होता है, होप सो हम निकल जाएं, नहीं तो वापस से आना पड़ेगा। अभी तो हम मशोबरा से निकले हैं, तो कांधा हाट पता नहीं कब पहुंचेंगे। हाँ, अभी हम मशोबरा से निकले हैं, तो अभी पहले शिमला आएगा और फिर उसके बाद 30-35 किलोमीटर नीचे कांधा घाट आएगा। हमारा स्टे आज का वहाँ है, वहाँ पे बुकिंग करा रखी है। तो पता नहीं अभी कितनी देर लग जाएगी जाने में। देख, दूसरे बंदे हेल्प कर रहे हैं उनको, जिनकी गाड़ियाँ फंसी हुई हैं, तो दूसरा बंदा उसको, क्योंकि गाड़ी कहीं पे भी फंस जाएगी, किसी की भी फंस सकती है। क्या है, किसी की भी गाड़ी फंस जाती है तो कोई ना कोई एक दूसरे को हेल्प करते रहते हैं। तो ऐसे ही होना चाहिए, एक दूसरे की हेल्प ही करनी चाहिए ऐसी सिचुएशन में। तो अभी हमारी गाड़ी की थोड़ी स्लिप हो रही है, तो निकाल रहे हैं धीरे धीरे। आगे मशीन लगी हुई है स्नो हटाने की, जेसीबी, तो वो भी हटा रही है। तो यहाँ पे गवर्नमेंट भी करती रहती है, यहाँ की लोकल अथॉरिटीज़ भी, क्योंकि इतनी बर्फ़ गिर जाती है तो आना जाना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो जेसीबी मशीन लग जाती है ताकि थोड़ा बहुत ट्रैफिक आता जाता रहे, मूव करता रहे, नहीं तो बिल्कुल ही फंस जाएंगे। बट अभी तो थोड़ी देर तक ये सब चलेगा, 1-1.5 घंटे तक। उसके बाद तो ये जेसीबी वगैरह भी चली जाएगी यहाँ से, क्योंकि मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है 2-3 बजे के बाद यहाँ। और लोग रुक रुक के बीच में एंजॉय कर रहे हैं। स्लो कर लो, कोई बात नहीं, स्लो इसके पीछे ड्राइव कर लेते हैं। ओवरटेक तो कर नहीं सकते इस रास्ते में, तो थोड़ा स्लो ड्राइव करते हैं। एक्सीलेटर स्लो कर दो, इतना ही ठीक है। अरे कितनी अच्छी लग रही है ना स्नोफॉल, इतनी मोटी मोटी स्नोफॉल, बढ़िया हो रहा है। अब यही टेंट लगा लें भाई। यहाँ पे ना ये सिलेंडर लगा रहे हैं छोटा सा। हाँ, यहाँ सिलेंडर, मेरा सिलेंडर बन जाएगा। लगा रहे हैं। अब तो ये हालत हो गई है ना, पीछे के ना आगे के। आगे तो चले जाएंगे, मतलब पीछे के तो अब रह ही नहीं गए हम। अब पीछे जा ही नहीं सकते।
चढ़ाई करनी तो और मुश्किल है। इसमें तो तेज वो एक तो बर्फ का जोर, ऊपर से चढ़ने का जोर है ना। उतरवाई में तो फिर भी अगर इतनी मोटी मोटी स्नोफॉल गिर रही थी, पीछे मोटी मोटी गिर रही थी, पतली हो गई है। तो गाइस अभी हम बाहर रोड पे हैं, मशोबरा से शिमला की तरफ जा रहे हैं, कांदा घाट जाना है हमें। तो बहुत बर्फ़ है और ये अभी पीछे गाड़ी पूरी फंस गई थी, बहुत मुश्किल से लोगों ने हेल्प की है, 4-5 लोगों ने हेल्प किया, निकाली है। 2-3 जगह फंस गई थी, एक जगह नहीं फंसी थी। अब देखो आगे रोड, देखो रोड दिख ही नहीं रही है, सिर्फ बर्फ़ दिख रही है। 3-4 जगह हमारी गाड़ी फंस गई थी, तो 1-2 जगह तो मैंने ही धक्का मारा, कोई था नहीं, बाकी जगह 2-3 लोग थे तो उन्होंने धक्का मारा और हेल्प करवाई। तो उन्होंने कहा रेस नहीं छोड़नी होती, धीरे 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 चलाते जाओ। टायर में थोड़ी हवा कम की, टायर में हवा ज़्यादा थी, और उन्होंने कहा धीरे धीरे एक्सीलेटर से चलाते जाओ, रोकना नहीं, फिर रुक जाएगी तो फिर दोबारा से फिर रेस नहीं पकड़ती, अड़ जाती है गाड़ी। बहुत स्नोफॉल हो रही है। हाँ, अब स्नोफॉल काफ़ी हैवी स्नोफॉल हो रही है। और 1 घंटे में रोड फिर से भर जाएगी बर्फ से। हाँ, थोड़ी देर में ये बर्फ़ से, अभी जेसीबी ने थोड़ी थोड़ी बर्फ़ हटाई है, तो अभी थोड़ी देर में फिर से ये बर्फ़ भर जाएगी। 1 घंटे से भी कम में ही भर जाएगी ये तो, आधे घंटे में इससे 10-15 मिनट में ही फिर दोबारा से स्नो भर जाएगी, 1-2 फुट। बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट ड्राइव हो रही है, बहुत एक्साइटमेंट भी हो रही है और साथ साथ डिफ़िकल्टी भी हो रही है, डर भी लग रहा है, एक्साइटमेंट भी हो रही है कि गाड़ी ना रुक जाए, क्योंकि 4-5 जगह गाड़ी रुक चुकी है, आधा घंटा फंस चुके थे। तो कुछ लोग आए तो उन्होंने 4-5 लोगों ने धक्का मारा, तब से चल रहे हैं। अगर अभी फंस गए यहाँ तो कोई खुद ही धक्का मारना पड़ेगा। टायर बिल्कुल फ्लैट हो जाता है, तभी मैं कहता हूँ ऑल्टरनेट टायर आर द बेस्ट। बहुत मज़ा आ रहा है, स्नो ही स्नो है चारों तरफ। ऐसा तो मैंने कभी नहीं देखा, कभी एक्सपीरियंस नहीं किया, मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस है ऐसा कि मेरे से स्नोफॉल आ रही है, उड़ रही है, और मैं गाड़ी ड्राइव करके हम जा रहे हैं। अभी गाड़ी चलाने में थोड़ा पहले से थोड़ा ठीक लग रहा है, क्योंकि ऊपर तो गाइस बहुत ही स्नो थी, ऊपर तो गाइस बहुत ही स्नो थी। अभी नीचे भी देखो, यहाँ फिर से आ गई। ऐसे हो रहा है कि कहीं कहीं पे ज़्यादा स्नो है, कहीं पे कम है, ऐसा हो रहा है। ऊपर पहले बहुत ज़्यादा थी, फिर कम हो गई, अभी फिर से ज़्यादा लग रही है। गाइस ये कुफरी का रास्ता है, ऊपर से ये जो ऊपर रास्ता है जा रहा है, हमने नीचे जाना है शिमला की तरफ, पर ये ऊपर कुफरी की तरफ जा रहा है। ये बंद है रास्ता, क्योंकि अभी स्नोफॉल हो रही है, तो बहुत ज़्यादा हैवी स्नोफॉल हो रही है। तो कुफरी तो काफ़ी हाइट पे है, तो वहाँ तो वैसे ही हो जाती है स्नोफॉल नॉर्मल डेज में भी, जब नीचे नहीं होती। तो आज तो पूरा ब्लॉक है। हम शिमला की तरफ जा रहे हैं, वहाँ से हम कांदा घाट जाएंगे। वैसे तो गाइस हमने चैल जाना था, वो कुफरी से रास्ता था, चैल कुफरी से 30 किलोमीटर ऊपर था चैल, पर अभी कुफरी की रोड बंद है पूरी, तो अब हम चैल नहीं जा पाएंगे। और सारा कुछ खिला दे रास्ते में। पागलो, अभी रुकते जाओ। क्यों, क्या है? अभी यहाँ से तो थोड़ी पता है यहाँ बर्फ हो रही है, ज्यादा हो गई ना भाई, स्किट हो जाएगी फिर से।
गाइस मन नहीं कर रहा जाने का। ऊपर तो डर लग रहा था, थोड़ा डर भी लग रहा था, एक्साइटमेंट भी हो रही थी कि क्या करे, अगर फंस गए तो रहना पड़ेगा 2 दिन और। बट अब जा रहे हैं तो अच्छा नहीं लग रहा, पता नहीं मिक्स फीलिंग आ रही है। अभी ऐसे लग रहा है क्यों जा रहे हैं यार, 1-2 दिन 2-3 दिन यहीं पर ही और रह लेते। कांदा घाट नीचे है ना, वहाँ शायद थोड़ी स्नो कम मिले।